हेलो एवरीवन, अगर आप भी कम पैसों में ज्यादा कमाना चाहते हैं तो मैंने एक नीचे पेज मेंशन किया। रे देखो भाई, हमारे पास टाइम है फालतू बातों का। हमें तुम दूधिया दिखाओ अपनी जल्दी से। ले हरामी ले। हैप्पी। अब आया हो जा, अब मिला ना सुकून। ना कमाल की बात कर रही हो तो भगाने का वो पेज करगा वो बनाना ये लिंक पता ना क्या करेंगे यार। अच्छा सुनो, अगर किसी भी चीज की जरूरत हो, कुछ भी चाहिए हो, तो मुझे पूछने की कोई जरूरत नहीं। अरे तेरी अम्मा की, तेरा दोरा दूध मांगने वाला था मैं।